दक्षिण बंगोपसागर में सृष्ट घूर्णिबलय सोमवार लघुचाप क्षेत्र में परिणत होती। तेज आज उत्तर पश्चिम बंगोपसागर आड़े गति करिब और पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में उत्तर आड़े मुहाइब। लघुचाप प्रभाव में उपकूल ओडिशा रे दिनक पर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास पाइब, किंतु अनुगुल, झारसुगुड़ा, संबलपुर, भवानीपाटना, बलांगीर, टिटलागढ़, सुवर्णपुर, बौद्ध, परालाखेमुंडी और राउरकेला रे तापमात्रा 40 डिग्री किंबा ताठारु अधिक रहिब बोली भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। लघुचाप प्रभाव में 14 तारिख जाए राज्य में कालबैशाखी रही। यार प्रभाव में राज्य में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी संभावना रही। पवन तेज आज सकाळ पर्यंत मयूरभंज, केन्दुझर, देवगढ़, संबलपुर, रायगड़ा, गजपति, मालकानगिरी और कोरापुट जिला को कालबैशाखी जनित बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी रही। 8 ରୁ 9 पर्यंत विभिन्न स्थान में कालबैशाखी रही। 9 ରୁ 10 तारिख बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, मयूरभंज, केन्दुझर जिला को कालबैशाखी नहीं येलो वार्निंग रही। यह सहित बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा और 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं संभावना रही। 18 जिले में कालबैशाखी प्रभाव देखा 16-17 तारिख में राज्य में अनेक स्थान में हालुकारु स्वल्प वर्षा हो पारे बोली पाणीपाग विशेषज्ञ कहते। ब्यूरो रिपोर्ट, दिनलिपि लाइव। दिनलिपि लाइव को एबे ही लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करंतु।